जी, hello everyone. Today we got a Mobicell Blink, which we need to change touch and screen both. The phone came to me like this, no screws, nothing. So we're going to just say that if you had screws, you had to open 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. जी, आज हमारे पास एक Mobicell Blink है. इसकी हमने LCD और टच चेंज करना है. मेरे पास ऐसी कंडीशन में आया है, इसके ऊपर कोई स्क्रू नहीं था लगा हुआ. अगर स्क्रू लगे हो तो सबसे पहले स्क्रू खोल लीजिएगा. 13-14 स्क्रू हैं इसके. और उसके बाद हम इसका उतारेंगे प्लास्टिक का जो बैक कवर है वो. तो जी ये उतर आएगा. उसके बाद ये LCD है इसकी लगी हुई. There is a LCD connector with strip and this is touch. We're going to remove the board also. I think हमें बोर्ड भी उतारना पड़ेगा. ये इसकी LCD स्ट्रिप हो गई और ये इसकी चार्जिंग की स्ट्रिप हो गई. ओह सॉरी, टच की स्ट्रिप हो गई. अच्छा, इसका जो वॉल्यूम और पावर बटन है ये साइड पे लगा हुआ है. इसको ध्यान से उतारिएगा, ये टूट जाता है. बी केयरफुल विद द वॉल्यूम एंड साइड बटन, पावर बटन. It's very sensitive. These strips they break very easy. Then it's very difficult to repair them. So that's how it's gonna come out. We put the board aside. अब हम इसको बोर्ड को साइड पे रख देंगे और ये स्टिकर थोड़ा सा उतार लेंगे. This sticker will come out. On the LCD you have your vibrator and mic and ringer strip. LCD के ऊपर माइक, वाइब्रेटर और रिंगर की जो स्ट्रिप है वो लगी हुई है, वो भी इसके साथ ही पूरी उतरेगी. पहले इसका टच उतारेंगे हम. मुझे गर्म करने की ज़रूरत नहीं है. We will remove the touch first. I don't need to heat it up because it's already broken in pieces, but somebody changed it so it has glue. I'll heat it up. पहले भी ये चेंज हुआ हुआ, ग्लू लगा हुआ है, तो मैं इसको ज़रा गर्म कर लेता हूँ ताकि आसानी से उतर जाए. मैं एक तो कस्टमर सर पे खड़ा है इसलिए इतनी कोई एहतियात नहीं कर रहा. इसको जल्दी जल्दी उतारने की कोशिश कर रहा हूँ हीट अप करके. अगर इसकी LCD वैसे टूटी हो तो इसको हीट अप करेंगे तो ये आसानी से उतर जाएगा. Because the customer is standing, so I have to do it very quick. So I'm just removing the touch and LCD. LCD इसकी उतर गई है. We have removed the LCD. Now we're going to disconnect the vibrator and the mic. इसका माइक और हम इसका वाइब्रेटर उतार लेंगे. LCD हमारी उतर चुकी है ताकि इसकी ये स्ट्रिप्स जो हैं ये दूसरी तरफ से निकल जाएं. और इसको भी थोड़ा सा लूज़ कर लेंगे. नीचे से इसका स्टिकर भी उतरेगा जी. We have to pull up the sticker also from the bottom. So it can slide out. LCD उतर गई. अब हम इसको जल्दी से ये साफ कर लेंगे. Now the LCD has been removed, so we'll just clean it all around so we can put new touch. अभी ये साफ हो गया जी. We have cleaned it now. So we're going to put the LCD quickly and then touch on top. And we need to test it also. So let's remove this plastics. अभी ये साफ़ हो गया जी. तो अब इसको हम टेस्ट करेंगे. इसको थोड़ा सा ऊपर उठा लेते हैं ताकि आसानी से वो चीज़ें, इसकी जो स्ट्रिप्स हैं वो सारी चली जाएं अंदर. ये इसकी टॉप की आ गई मेन LCD की फ्लेक्सी. ये नीचे आ गई इसकी रिंगर की और ये इसकी आ गई
माइक और फिर ऐसे इसको हम फोल्ड करेंगे, ये ऊपर आ गई। अब इसके ऊपर हम इसका टच लगा देंगे जी। अब हम इसका टच लगाएंगे जी इसके ऊपर। स्टिल हैव टू चेक इट माय ब्रदर। अभी ये कस्टमर सर पे खड़ा है और जल्दी जल्दी में काम करवा रहा है। Customer standing right now and he wants it very quick. ये टच का फ्लेक्सी लग गया जी। टच फ्लेक्सी is gone in. We'll lock it. LCD flexi is also going in. टच और एलसीडी की फ्लेक्सी हमने लगा दी है, ये साइड पे रखा है। अभी मैं इसको चेक करूँगा, उसके बाद मैं इसके प्लास्टिक उतारूँगा। आप भी ऐसा ही कीजिए। प्लीज़ ऑलवेज चेक बिफोर यू रिमूव द प्लास्टिक ऑन एलसीडी और स्टार्ट सोल्डिंग थिंग्स, बिकॉज लेटर ऑन देयर इज़ नो गारंटी ऑन दीज थिंग्स, वी डोंट गेट एनी। इसकी गारंटी ख़त्म हो जाती है जी, हमारे सप्लायर्स नहीं देते हमें गारंटी अगर हम इसके ऊपर सोल्डरिंग वगैरह कर लें तो। अभी इसकी बैटरी लगाते हैं जी, और इसको हम ऑन करेंगे। ये इसकी एलसीडी चल गई है। एज यू कैन सी इट्स वर्किंग एवरीथिंग। टच एंड एलसीडी इज वर्किंग ऑन बोथ। टच और एलसीडी दोनों चल रही हैं जी। हमने इसको टेस्ट कर लिया। अब हम इसको जल्दी से बंद कर देंगे क्योंकि बैटरी भी बहुत लो है और कस्टमर को बहुत जल्दी है। आई एम गोइंग टू सोल्ड क्विकली नाउ माइक ऑन टू द माइक पॉइंट्स। जहाँ पे माइक लगता है जी वहाँ हम इसको सोल्ड कर देंगे। और जहाँ इसका लगता है वो वाइब्रेटर, वहाँ हम वाइब्रेटर लगा देंगे हम इसका जल्दी से। बड़ी जल्दी है कस्टमर को जी। फुल सोल्ड वाइब्रेटर एंड माइक नाउ। To its point, I'm just quickly gonna pause here so I don't make a longer video. अभी मैं इसको वीडियो को पॉज करने लगा हूँ जी ताकि लंबी ना वीडियो बने। वैसे काम तो सारा तकरीबन हो गया। एक एक ड्रॉप जी यहाँ ग्लू की लगा लें आप यहाँ पे और यहाँ पे ताकि ये सेटिंग हो जाए इसकी। यू मस्ट जस्ट पुट वन सिंगल ड्रॉप ऑफ B7000 so it can fit properly at bottom. Fit the mic लगा दीजिए तारें शारें देख के ज़रा। और अब इसके ऊपर हम लगाएंगे जी इसका बैक कवर। नाउ I'll put back the back cover. Normally I put screws and stuff but this customer is in too much haste. नॉर्मली मैं स्क्रू लगा के देता तो अगर ना भी लगे हों, लेकिन भाई साहब को बहुत जल्दी है जी। प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए भाई साहब। प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। आई नीड सब्सक्रिप्शंस। पुटिंग बैक द सिम कार्ड। सो ऐसे जी मोबिसेल ब्लिंक की एलसीडी और टच चेंज होगा। यहाँ से मैं अब इसको लगा दूंगा स्टिकर उतार के। मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। आई नीड सब्सक्रिप्शंस प्लीज़ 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 प्लीज़। इसकी हालत बहुत ही ख़राब है। द कंडीशन ऑफ द फोन इज़ वेरी बैड। प्लीज़ लाइक एंड शेयर माई वीडियो। थैंक यू वेरी मच। अंटिल नेक्स्ट टाइम गुड बाय। अगली दफ़ा के लिए जी अल्लाह हाफिज़। इसको शेयर कीजिए और लाइक कीजिए।